बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों को प्यार बड़ा सलाम। तो कैसे सब लोग, उम्मीद है हरियत से होंगे, ठीक ठाक होंगे। मैं भी अलहमदुलिल्लाह ठीक हूँ। तो आज मैं आपके लिए एक रेसिपी लेकर आई हूँ जो कि है चिकन बन की रेसिपी। तो आइए चलते हैं, रेसिपी शुरू करते हैं। तो यहाँ पर रेसिपी शुरू करते हैं। यहाँ पर पैन मैंने चूल्हे में चढ़ा दिया है और यहाँ पर हम लेंगे तकरीबन 2-3 टेबल स्पून कुकिंग ऑयल और इसमें मैं ऐड कर दूँगी कटा हुआ प्याज और इसे फ्राई कर लेंगे। तो यहाँ इस पर शामिल कर देंगे 1 टेबल स्पून लहसुन पेस्ट की। तो इसे कर लेंगे अच्छी तरह मिक्स, थोड़ी देर के लिए इसे फ्राई कर लेंगे। तो साथ इसमें शामिल करूँगी चिकन जो क्यूब्स में छोटे छोटे क्यूब्स में कट कर लिया था, तो इसे शामिल कर दूँगी और इसे हम फ्राई कर लेंगे। तो अब इसमें शामिल करेंगे कुछ स्पाइसेस जो 1/2 स्पून है और नमक को शामिल करेंगे। 1/2 हम शामिल करेंगे कुटी हुई मिर्च और 1/2 हम धनिया पाउडर भी शामिल करेंगे, 1/2 जीरा पाउडर भी करेंगे और 1/2 काली मिर्च भी शामिल करेंगे और इसे कर लेंगे अच्छे से मिक्स। तो फिर देर के लिए हम कर लेंगे फ्राई। साथ ही हम इसमें शामिल करेंगे 1 स्पून सोया सॉस की और साथ ही 1 स्पून हम सिरका शामिल कर देंगे इसमें और 1/2 स्पून जो है हम चिली सॉस शामिल कर देंगे। और अब इसे दोबारा से मिक्स करके हम तकरीबन 5 मिनट के लिए पका लेंगे। तो हमारे जो चिकन बन है उनकी जो फिलिंग है वो रेडी हो चुकी है। अब इसे ठंडा कर लेंगे और थोड़ा सा मैश कर लेंगे। तो यहाँ पर ये मैंने मैश कर ली है, हल्का सा मैश किया है। तो मैश करने के बाद इसकी जो ये देखिए शक्ल ऐसी हो जाएगी। फिर इसमें हम ऐड करेंगे चीज़। तो चीज़ को हम इसमें चिकन में मिक्स कर देंगे अच्छे से। तो ये हमारे चिकन बन की जो डो है, डो की रेसिपी आपको नहीं बताई क्योंकि डो की रेसिपी वैसे होती है जैसे आप पिज़्ज़ा की डो बनाते हैं या चिकन ब्रेड वगैरह की वैसे ही बनती है। तो अगर आपको नहीं पता तो आप मेरे चैनल में जाके चेक कर सकते हैं। तो ये डो मैंने पहले से तैयार कर ली थी। अब हम इसके पेड़े कर लेंगे। इतना सा पेड़ा लेना है हमने, पेड़ा बना लेना है और फिर से थोड़ा हाथों की मदद से ऐसे प्रेस कर लेना है और फिर हमने इसकी जो फिलिंग करनी है, फिलिंग करके हमने दोबारा इसका पेड़ा बना लेना। तो ये देखिए ये सारे पेड़े बना के मैंने इनकी फिलिंग कर ली है। तो ये एक छोटा सा बच्चा था, सोचा इससे भी साथ बना लूँ, इसे क्यों ज़्यादा करूँ। तो यहाँ पर एक एग लिया था मैंने, उसे बीट कर लिया है। अब हम इसके ऊपर ब्रश की मदद से लगाएंगे इसके कलर के लिए। इससे इसका बहुत ही अच्छा कलर आएगा। ये देखें ऐसे करके लगाना है। तो ये देखें मैंने लगा दिया ऊपर एग इनके। और अब इसके ऊपर हम लगाएंगे तिल, वाइट तिल हो या ब्लैक। मेरे पास यहाँ पर वाइट तिल थे तो वही इनके ऊपर मैं लगा रही हूँ। तो ये देखिए जी इसके ऊपर मैंने तिल भी लगा दिए हैं। अब चलते हैं ओवन की तरफ। ओवन को प्री हीट कर दिया है और अब हम इन्हें 30 मिनट्स के लिए ओवन में रख देंगे बेक होने के लिए। ओवन को प्री हीट कर लिया था, ये देखिए। तो हम इसे ट्रे को रख देंगे तकरीबन 30 मिनट के लिए और 30 मिनट के लिए हम इसे बंद कर देते हैं उनको। तो ये अब हमारे चिकन बन रेडी हो चुके हैं। माशाल्लाह से बहुत प्यारा कलर आया है और इंशाल्लाह टेस्ट भी बहुत अच्छी होगी। तो आइए चेक करते हैं कि ये अंदर से कैसे तैयार हुए हैं, कच्चे हैं या रेडी हो गए हैं। तो माशाल्लाह से ये देखें। तो उम्मीद है आज की रेसिपी आपको पसंद आएगी। आपने वीडियो को पूरा देखना है, लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करना है, बताना है कि आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी। नेक्स्ट वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफिज़।